अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी? ठीक हैं, फिट फाट हैं, तबीयत से ठीक है। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह केज मेरा कंप्लीट हो गया है। ये सारा का सारा खुद बनाया है मैंने। तो जिसने इसका पार्ट वन नहीं देखा, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो आप लिंक पे क्लिक करके मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। और दो दो चैनल है बेसिकली। डीआईवाई के काम के लिए मैंने एक अलग चैनल बनाया हुआ है, वो वहाँ पे भी जाएं, लिंक पे क्लिक करें, उधर भी जाके वो उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और पूरी वीडियो देखें, कंप्लीट वीडियो देखें, आपको पसंद आएगी। ये सारा खुद बनाया है मैंने। इसके बाद मैं वो वीडियो दिखा लगा दूंगा, आप वीडियो देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो लोग नए हैं मेरे दूसरे चैनल पर भी जाएं, उसको भी सब्सक्राइब करें। डीआईवाई के जो घर के छोटे मोटे काम होते हैं वो भी मैं उस चैनल वगैरह पर डालता रहता हूँ। और इसके अलावा ये असल में बेसिकली मेरे पास लकड़ी, ये जो वुड है ना, ये पड़ी होती है ऑलरेडी। जाली भी पड़ी थी, लकड़ी भी पड़ी थी, मैंने पोर्शन वाला केज बना दिया। तो और भी काफ़ी लकड़ी अभी बची पड़ी है, ठीक है, उसका भी एक केज और तैयार हो जाएगा। इतना बड़ा नहीं होगा, छोटा बन जाएगा। तो पड़ी जो होती है ना, मैं अपनी कोई भी चीज़ को ज़ाया नहीं होने देता, यूटिलाइज़ करता रहता हूँ। इसी तरीके के केजेस बना लेता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह लव बर्ड के पट्टे निकलेंगे, अभी सेल्फ होंगे वो इसमें आ जाएंगे। कोई स्प्लिट्स होते हैं, कोई अल्बिनो होते हैं, कोई कैसे होते हैं, तो सेपरेट सेपरेट रखने पड़ते हैं ना वो सारे। तो इसलिए ये केज बनाया है। होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। इसकी वीडियो को देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और आप वीडियो देखें और मुझे इजाज़त दीजिए और मुझे दुआओं में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। नई वीडियो में मिलेंगे इंशाल्लाह।
ये इसकी फ्लोरिंग मैंने बना ली है। ये जुगाड़ मेरे पास पड़े होते हैं, चीज़ें वीज़ें इनकी। ये जो केजीज है ना, केजीज उनकी पार्टीशन है बेसिकली। ये तो पड़ी थी, ज़ाय हो रही थी, तो मैं फिर कोई चीज़ ज़ाय नहीं होने देता। ऊपर से एक और पार्टीशन इसके साथ ज्वाइंट करी है यहाँ पे, तो जुगाड़ बन गया। इसकी फ्लोर तैयार हो गए हैं मेरे जो पोर्शन के लिए। ये दो, ये देखें, ठीक है। ये एक यहाँ उसको पार्टीशन वाइट वाली को काटा है, ये वाली को, इसको काट के इसके साथ जॉइंट दे दिया है। ये अब इसका बेड तैयार हो गया। ये अब लगा देंगे ऐसे, और ये ऐसे आएगा। ये बेहतरीन फ्लोर तैयार हो गया जी। तो ये जी बेडिंग इसकी कंप्लीट हो गई मेरे केज की। अब ये फर्स्ट जो नीचे नीचे वाला था, इस पे केज की पार्टीशन का जुगाड़ बनाया है। इधर भी यही बनाया है, ये देख रहे हैं। ये पक्का मजबूत सा फर्श बन गया। और इधर मेरे पास ये पट्टियाँ पड़ी थी, यहाँ पे मैंने इसका जुगाड़ लगाया। ये देखें, ये लंबी लंबी पट्टियाँ जा रही हैं। और ऊपर जो है ना जाली लगाई है, जो बिल्कुल ऊपर होती है ना, ये बड़ी मजबूत वाली जाली है, हार्ड जाली। ठीक है, अब बाहर से जाली लगाने वाला काम बाकी रह गया। और डोर बनेंगे और बाहर से सारी जाली लगेगी, तो फिर केज कंप्लीट है ये। अभी जो है ना हम रेस्ट करेंगे, कल बनाएंगे।
चलें जी, ये फ्रंट जाली भी लगा दी है मैंने, ये देखें जाली भी लगा दी है, गोला भी लगा दिया इसके ऊपर जो बच्चा कुचा पड़ा था मेरे पास, ये फ्रंट से बन गया। और एक इस साइड से भी जाली लगा दी है, ये इधर से देखें। अब सिर्फ वो दूसरी साइड से जाली रह गई है और बैक साइड से भी जाली रह गई है, वो फिर कल कंप्लीट कर दूंगा। और डोर भी रह गए हैं। आज ये देखें हथौड़ी लगी है नाखून के पास, बड़े ज़ोर की ब्लीडिंग हुई है। तो बस आज के लिए इतना कंप्लीट कर दिया है, कल इंशाल्लाह ये फुल फाइनल हो जाएगा। डोर रह गए हैं, डोर तो बना के लगा दूंगा। बाकी ये प्यारा प्यारा केज तैयार हो गया।